अरे नमस्कार अंकल जी। नमस्कार जी, नमस्कार। और सब बढ़िया, आप कैसे हैं? बस ठीक है। अच्छा आज मौसम ठंडा हो गया फिर। हाँ बिल्कुल ठंडा हो गया, तो कुछ जैकेट भी निकाल लिया आपने? हाँ, अरे बारिश हाँ रात हाँ को बारिश हुई, कल भी बारिश हुई। हाँ, बारिश से तो थोड़ा मौसम फर्क आ ही जाता है। मसूरी वगैरह में बर्फ भी पड़ गई ना, जी जी जी। चक्रता में ही पड़ गई हाँ बर्फ। हाँ हाँ तो इसलिए मौसम ठंडा हो गया तो आज जैकेट निकालनी पड़ी। हाँ हाँ हाँ। अच्छा धीरू, मैं एक बात पूछा था, मेरे घर में पंखे लगे हुए हैं अब ना। अब गर्मी का मौसम शुरू होने वाला है, जी। क्योंकि ये तो अब बारिश आ गई तो थोड़ा ठंडा हो गया, नहीं तो गर्म शुरू हो गया था। हम्म। तो मैं उसमें मुझे दिक्कत क्या आ रही है कि एक तो ना वो हमिंग की जैसी आवाज़ आती है, अगर कभी वैसे आती है लाइट में भी आती है और कभी नहीं तो इन्वर्टर में भी आती है। वो जी। इन्वर्टर जब चलता है ना, लाइट चल जाती है तो ज़्यादा हमिंग करता है वो। और एक मुझे और प्रॉब्लम उसमें आ रही है, कई बार मैंने एक आध कमरे का जो पंखा है ना उसका, मैं जैसे उसको फुल स्पीड में करता हूँ, लेकिन उस स्पीड नहीं पकड़ता उतनी पूरी वो। तो अच्छा, उसमें मतलब क्या चीज़ हो सकती है, दोनों चीज़ मुझे आपसे पूछनी है। तो मैं आपको आज बताने जा रहा हूँ, आपके हाँ। पंखे नए हैं कि पुराने हैं काफ़ी? नहीं, पुराने हैं पंखे तो, ज़्यादा नहीं तो नहीं है। अच्छा, तो आपने मतलब ये समझ लो 10-12 साल पुराने हैं। 10-12 साल पुराने, चलो ठीक है हाँ। मान लिया। अच्छा, आपके यहाँ रेगुलेटर जो है स्विच टाइप है ना, आपने जो हाँ, मुझे अभी बताया? स्विच टाइप है। अच्छा, आपको स्विच टाइप रेगुलेटर अब हटवाने पड़ेंगे, अच्छा, उसमें सॉकेट टाइप लगेंगे। जो चौड़े वाले आते हैं ना पूरा। चौड़े वाले आते हैं, 600 हाँ। वाट के लगेंगे, ठीक अच्छा, है। 600 वाट वाले। हाँ, तो उसमें ये फ़ायदा रहेगा, आपके यहाँ हमिंग खत्म हो जाएगी पंखों की। अच्छा, इसकी वजह से हमिंग हो रही है। इसकी वजह से जैसे आप स्लो पे करेंगे गू हाँ, गू स्लो में ज़्यादा गू, करता है हाँ उसकी हमिंग शुरू हो जाती है, और ठीक है। फुल स्पीड कम करता है। फुल स्पीड में नहीं आती नहीं भी, हमिंग, हाँ नहीं भी करता वो। क्योंकि वो न्यूट्रल हो जाता है पूरा, जीरो हो जाता है, ठीक है। तो हमिंग दूर करने के लिए हमें रेगुलेटर लगाएंगे, सॉकेट टाइप लगाएंगे 600 वाट का। तो अच्छा। आप भी ध्यान दें, आपके घर में ऐसी प्रॉब्लम है तो आप इसको 600 वाट का रेगुलेटर लगवाएं, सॉकेट टाइप। और वो आपको बेटर रहेगा, आवाज़ भी नहीं आएगी, चाहे 1 पे रखें चाहे 4 पे रखें, कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है। अच्छा, कोई हाँ, हमिंग कुछ नहीं आएगी नहीं उसमें। नहीं नहीं तो वो ज़्यादा महंगे तो नहीं आते वो? नहीं नहीं, ज़्यादा महंगे नहीं आते, वो आते हैं कम से कम आपका आएगा 350 रुपये का। ये मेरे का 150-200 का आता है। ये 150 रुपये का आता है, 180 रुपये का। हाँ, तो ज़्यादा हाँ। फर्क नहीं है, हम्म। लेकिन उसकी लाइफ ज़्यादा है फिर। हाँ प्रॉब्लम उसकी लाइफ, प्रॉब्लम भी नहीं होगी उसमें। पहली बात तो 1 ईयर की तो गारंटी है, आप लोग ध्यान दें, 1 हाँ। साल की गारंटी के साथ मिलेगा आपको। पहली बात तो ख़राब होती ही नहीं है, उसकी अच्छा। एप्लीकेशन अलग होती है बिल्कुल। अच्छा। दर्शकों को भी समझा रहा हूँ मैं हाँ और नहीं, ठीक आपको है। भी समझा रहा हूँ मैं, ठीक है। ठीक है। अच्छा, तो और तो इसका मतलब मैं सारे बदल दूँ फिर, और क्या? हाँ सारे बदलने पड़ेंगे तो, क्योंकि हाँ बिल्कुल सही हो जाएगा। एक एक हाँ, बदल क्या फ़ायदा, वो सारी चेंज कर देता हूँ ये उसमें। सारे चेंज होंगे, सारे चेंज होंगे तो बहुत अच्छा हो जाएगा सर। हाँ, तो मेरी प्रॉब्लम ये वाली तो खत्म हो जाएगी अच्छा, प्रॉब्लम। आपकी जो पंखे की स्पीड है, आप ये बता रहे थे स्पीड 4 नंबर पे होने पे तो कितनी कम हो जाती है? मुझे ये लगता है सिर्फ 1 या 2 पे चल रहा है। 1-2 पे? अच्छा हाँ, स्पीड मतलब फुल स्पीड नहीं आ रही इसमें। अच्छा पता नहीं क्यों हो रहा है, 1-2 पंखे में हो रहा है ऐसे। अच्छा। आपके जो पंखे हैं ना उस कभी कैपेसिटर चेंज हुआ उसका? मेरे नॉलेज में तो नहीं हुआ अभी तक। अभी तक चेंज नहीं हुआ? कितना टाइम हो गया पंखे को? 10-12 साल तो हो ही गए। ऐसा आपके पंखे का ना जो वो कैपेसिटर है ना वो गड़बड़ हो गया है, उसकी वैल्यू मतलब बढ़ानी पड़ेगी अब। या उसी वैल्यू को बदल के देखना पड़ेगा? नहीं। देखो पहले तो 2.5 का लगाएंगे हम उसमें, अच्छा, अच्छा। ठीक है। अगर 2.5 में भी अगर पंखा स्लो चला आपका, तो फिर हम उसकी वैल्यू बढ़ाएंगे, 3.15 करना पड़ेगा। दर्शक आप भी ध्यान दे जरा इस बात अच्छा। पे, हमारी बात पे। तो मैं आपको बता रहा हूँ कि 2.5 में अगर पंखा स्लो चलता है आपका लगाने के बाद, तो हम उसमें 3.15 का लगाएंगे। अच्छा। हाँ, तो उससे क्या होगा, आपकी स्पीड अच्छी हो जाएगी। नहीं, उसमें पंखे को नुकसान तो नहीं होगा कोई? नहीं नहीं नहीं, पंखे को नुकसान नहीं होता। पुराने पंखों में क्या होता है कि अक्सर बाइंडिंग वीक हो जाया करती है, तो हम 3.15 का लगा देते हैं उसमें। अच्छा। हाँ, 3.15 का और वाइंडिंग तो मेरे को लगता है है। उस टाइम कॉपर की थी, कॉपर की वाइंडिंग है उनमें। हाँ, कॉपर की बाइंडिंग होती है, हाँ। हाँ कोई प्रॉब्लम नहीं है। आजकल तो एल्यूमिनियम की भी आती है ना उसमें, एल्युमिनियम की आती है, एल्युमिनियम की वो नए पंखों में आ रही है अब। नए में ना। हाँ, तो वो सक्सेसफुल है? नहीं, नहीं सक्सेसफुल, उससे भी वो भी सक्सेसफुल है, मतलब कि उनकी थोड़ी लाइफ कम होती है, इनकी लाइफ थोड़ी कॉपर में कॉपर थोड़ी की ज़्यादा होती ज़्यादा है। होती है। हाँ तो इसका मतलब मैं कैपेसिटर चेंज हाँ, करके देखें उसका? कैपेसिटर चेंज होंगे। अगर मैंने जैसे अभी मैं दोबारा रिपीट कर देता हूँ, दर्शक आप भी ध्यान दें। 2.5 अगर हम लगाते हैं, स्पीड अगर कम आती है तो तब देखा जाएगा, 3.15 का तब लगाया जाएगा, अच्छा। ठीक है। अच्छा, आपके पंखे लोड लेके तो नहीं चलते, चू चू आवाज़ तो नहीं आती बैरिंग से कोई? नहीं, बेयरिंग की आवाज़ तो नहीं है उसमें। बैरिंग में कोई आवाज़ तो नहीं? ना। अच्छा, एक काम और बता देता हूँ, आप बैरिंग जो ऊपर का हिस्सा है उसमें कैप होती है, हाँ। 3 पेच होते हैं, उसे आप खोलें और उसमें आप मोबिल ऑयल डाल दें और ग्रीस लगा दें, वाइट ग्रीस, अच्छा, मल्टीपर्पज़ उसके वाइट जो ग्रीस आती है, वो लगा सकते हैं आप। उसका जो बेयरिंग है वो जी बेयरिंग में ना। हाँ, बैरिंग में कैप खोल के अच्छा। ऊपर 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 बिना खोले हो जाएगा, बल्कि अच्छा। पंखे को ना उतारें आप, उसको खोलें और कैनोपी ऊपर ले जाएं और उसको खोलें और उसमें मोबिल ऑयल डाल के ग्रीस करके आप उसे बंद कर सकते हैं, पंखे की लाइफ बढ़ सकती है पंखे में। हाँ, अच्छा, अच्छा, उससे मतलब कोई आवाज़ आनी होगी वो भी नहीं आएगी बेयरिंग नहीं की? नहीं नहीं, कोई आवाज़ नहीं आएगी। बेयरिंग की लाइफ बढ़ जाएगी थोड़ी। बैरिंग की लाइफ वो आपके लिए 1 साल के लिए होता है वो।
अच्छा हर साल आप करेंगे तो आपके पंखे की लाइफ बढ़ेगी, बाइंडिंग की लाइफ बढ़ेगी, कैपेसिटर की लाइफ बढ़ेगी, रेगुलेटर की भी लाइफ बढ़ जाएगी उससे। आप ध्यान दें। हाँ, क्योंकि जोर नहीं पड़ेगा ना, पंखा तो आराम से चलेगा फ्री। हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल। ये तो ज़्यादा अच्छा हो गया फिर तो। तो इस प्रक्रिया को आज ही अपनाएं अपने घर में, बिल्कुल। और सारी परेशानी से आप दूर हो जाएंगे इससे आवाज़ों की। नहीं, ये तो आप बहुत अच्छी चीज़ बताई आपने। तो हाँ मैं तो परेशान होता, मैंने कहा कि ऐसा नहीं पंखा ही खराब हो गया हो कहीं। नहीं नहीं नहीं, मेरे होते हुए आप कहाँ परेशान होंगे। हाँ मुझे लग रहा था, मैंने कहा ऐसा नहीं पंखा ही बदलना पड़े या उसकी वाइंडिंग करानी पड़े, ऐसा तो नहीं नहीं नहीं, ऐसी अवस्था नहीं आएगी कभी भी। जैसे मैंने कहा आप उस पर अमल करें, और हमारे दर्शक जो देख रहे हैं इस पे हमारी बात पे पूरा अमल करें, और ये चीज़ अपनाएं अपने घर में, आपके कोई समस्या नहीं आएगी। तो फिर ठीक है, फिर तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और दर्शकों को भी मैं कहना चाहता हूँ कि जो इन्होंने जो बताया है उस बात पर गौर करें, बिल्कुल गौर और करें। उसी तरह से आपका अंदर कोई मेरे जैसे प्रॉब्लम आ रही है तो उसको ठीक कर दें, इस हिसाब से जैसे इन्होंने बताया है। हाँ बिल्कुल, ओके।